तो आप क्या देख रहे हैं, नेचर इज़ अमेजिंग ना। तो इधर है हमारे एक बर्ड का नेस्ट। तो नेचर का कमाल देखिए, इधर में जो आप देख सकते हैं ये वाला बर्ड इस सुरंग से नहीं जाता क्योंकि इधर सांप आने का डर रहता है, इसलिए ये इधर से जाता है और सांप को जो है फूल बना देता है। तो आपने देखा ये बर्ड का जो टैलेंट है। सो नेचर इज़ रियली अमेजिंग। इससे बढ़कर भी और कुछ वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और ये वीडियो अगर अच्छा लगा तो शेयर कर दीजिए। थैंक यू फॉर वॉचिंग।